वेलकम टू सुदन सीएनजी। 2016 की आईवी टेक है। इसमें 2-3 हफ्ते पहले सीएनजी लगी थी, गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा था, एवरेज नहीं मिल रही है। एएमटी गाड़ी है, ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। इसमें आईजीआर वॉल लगा है, मगर आईजीआर वॉल का पाइप सेट नहीं किया था, तो अभी हमने पूरा पाइप सेट कर दिया। इसका टोटल बॉडी जाम था, टोटल बॉडी क्लीन कर दिया। अब इसका हम लोग कैलिब्रेशन कर दिया। अभी आपको इसका बताएंगे। सीकेबी का सेटिंग हो रहा है। सीकेबी का सेटिंग करो। देख सकते करो, ये आप देख सकते हैं कैलिब्रेशन इसका सेटिंग कर दिया। एक नंबर नीचे तक हम देख सकते हैं। ऐसा ही हम लोग काम करते हैं। आप भैया ट्रायल मारेंगे और बताएंगे कि गाड़ी कैसा चल रहा है। थैंक यू। आप देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक गाड़ी है 2016 की। ये गाड़ी का अभी हम लोग कैलिब्रेशन कर रहे हैं। देख सकते हैं कैलिब्रेशन प्रोसेस चालू हो चुका है और अब ये पूरा सेट होने के बाद बताएंगे कि गाड़ी कैसा चल रही है और गाड़ी में प्रॉब्लम क्या क्या आ रहा था, सब आपको डिटेल्स में बताएंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहे और देख सकते हो। थैंक यू। देख सकते हैं कैलिब्रेशन प्रोसेस हो चुका है एकदम पूरा। आप देख सकते हैं पूरा एकदम। आप देख सकते हैं अभी ये गाड़ी पेट्रोल पे, अभी हम लोग गैस पे करेंगे और आपको बताएंगे कि गाड़ी में प्रोग्रेस कैसी है। गाड़ी आ चुकी है गैस पे। इसका एकदम पूरा प्रॉपर सेटिंग करने के बाद आपको बताएंगे। देख सकते हैं होंडा सिटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन हो चुकी है अभी पूरी गाड़ी, और ये गाड़ी ऑटोमेटिक है। और भैया बताएंगे कि हमने काम क्या किया और कैसा गाड़ी चल रही है। देख सकते हैं गाड़ी गैस पे। सर अभी गाड़ी कैसा चढ़ा आपका? एकदम स्मूथ है। लग रहा है कि मैंने अभी जो सर्विसिंग करा के आया हूँ मैं, मतलब पेट्रोल और सीएनजी में मुझे कुछ फर्क ही नहीं पता चला। सर आप मेरे को बताएंगे गाड़ी में प्रॉब्लम क्या था पहले? एवरेज का प्रॉब्लम था और मतलब पिकअप मुझे ऐसा लग रहा था कि हैवी लग रहा है, हैवी, बट अभी है कि एकदम स्मूथ है। मतलब आपकी गाड़ी में देखिए, मैं आपको बताता हूँ। पहला प्रॉब्लम था इनको एवरेज नहीं मिल रहा था। करेक्ट। इनको 1 महीना हो गया लगा के, बराबर? हाँ, 1 महीना। 1 महीना लगाने के बाद इनको एवरेज इन्होंने सोचा था, जो इनको बताया था गया था 150 के आसपास आपको एवरेज मिलेगा। मगर क्या हो रहा था, इनकी गाड़ी में 100-120 चलती थी, गाड़ी का पूरा गैस टैंक खाली हो जाता था। इन्होंने पूरा बाटला 2-3 बार एम्प्टी किया क्योंकि इनकी रनिंग ज्यादा है। तो भैया की रनिंग जो थी इन्होंने अपने हिसाब से किया तो इनको नहीं मिला सोल्यूशन। और इन्होंने किधर बोरीवली किधर लगाया था? कांदी वाली साइड में इन्होंने किट लगाया था लोवाटो का एक्सआर ब्लू। तो अच्छा जो भी था अपनी तरफ से इन्होंने किया। आईजीआर वॉल भी डाला था, गाड़ी में झटका ना हो, प्लग भी डाला था। गाड़ी एवरेज नहीं दे रही थी, तो गाड़ी सर ने मेरे को यूट्यूब से कनेक्ट किया। सर ने मेरे को यूट्यूब से कनेक्ट करने के बाद इनकी गाड़ी मैंने चेक की। गाड़ी चेक करने के बाद पूरी ट्रायल मारी मैंने, बराबर ना? बराबर। ट्रायल मारने के बाद मेरे को मालूम पड़ा कि गाड़ी दब रही है। गाड़ी को जैसे चलना चाहिए वैसे गाड़ी नहीं चल रही। गाड़ी पूरा मतलब आप एक्सीलेटर दो, गाड़ी चल ही नहीं रही। वो एकदम जान, जैसे मतलब बोलते हैं ना जान निकल रही है गाड़ी की, वैसे ही हो रही थी ना। करेक्ट। इसके लिए इनको एवरेज नहीं मिल रहा था, तो मैंने गाड़ी चेक किया। चेक करने के बाद मेरे को मालूम पड़ा इसका क्या बोलते हैं, अपना आईजीआर वॉल के पाइप नहीं लगाए थे। दूसरी चीज, इसकी गाड़ी की कैलिब्रेशन एकदम प्रॉपर नहीं रखी थी। गाड़ी पूरी गैस मतलब एकदम खोल के फ्लो में रखा था, उससे गाड़ी चल ही नहीं रही थी। तो मैंने गाड़ी का पूरा सेटिंग किया। सीकेबी का सेटिंग है, सीकेबी की भी सेटिंग नहीं थी। बस उसको एकदम अपना बोलते ना, जो डिग्री में उनको सेट करना चाहिए कोई भी डिग्री में सेट करके छोड़ दिया। ऐसा नहीं होता, उसका एकदम प्रॉपर डिग्री में सेट करना पड़ता है, जिससे कि गाड़ी में पिकअप वगैरह एकदम प्रॉपर आए। इस गाड़ी का पूरा काम होने के बाद सर आप मेरे को बताओ गाड़ी कैसा चल रहा है? एकदम स्मूथ। आप मेरे को बताओ, जो आप कहाँ से आए हो मेरे पास? अमरनाथ। जो आप सोच के आए थे सुदन सीएनजी में, वहाँ वैसा मिला आपको काम? एकदम बेस्ट। आप क्या बोलना चाहेंगे सर, मेरा एक्सपीरियंस कैसा है और मेरा काम कैसा है? आपके साथ रिकमेंड करूंगा सबको आने के लिए। और सर ये आपका जेन्युइन रिव्यू है? एकदम 100%। जो आप सोच के आए थे वैसा ही आपको काम मिला ना? एकदम क्योंकि फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन। मतलब आदमी ढूंढने जाएगा तो फिर नहीं मिलता है, तो वैसा है कि एक कहते हैं ना कहीं से भी ढूंढ के मिल गए। हाँ जी। तो वैसा मुझे मिल गया वैसा। थैंक यू सर। और आपने जो भी सोचा था वैसा ही आपको करके मिला? एकदम। सर आपकी गाड़ी अपने कितना राउंड मारा? ये मैंने तकरीबन
2 से 4 किलोमीटर चला होगा मेरा, 4 के ऊपर अभी अपने 4 किलोमीटर चला है, 15-20 मिनट के ऊपर। 15-20 मिनट अपन ने गाड़ी घुमाई है अच्छी खासी, स्लो फास्ट सब, जैसे हम लोग ने पूरा गाड़ी चला के देखा एकदम। ऐसा नहीं है कि एक राउंड मारा छोटा सा और छोड़ दिया, आपने ट्रैफिक में भी चला के देखी गाड़ी। दूसरी चीज, आपने चढ़ान ऐसे कांस्टेंट चढ़ान चढ़ाई एकदम कर ऐसा नहीं है कि नॉर्मल चढ़ान थी। नहीं तो चढ़ान में मुझे 3 से 4 बार मुझे एक्सीलेटर देना पड़ता था, एक्सीलेटर देना पड़ता था प्रेशर आने के लिए। और आपकी अभी गाड़ी कैसे चल रही है? एकदम बेस्ट। आप देख सकते हैं हम लोग ऐसा ही काम करते, कोई भी गाड़ी हो, ऐसा नहीं है यूट्यूब पे बोला कुछ गया हो और सामने काम किया कुछ गया हो, ऐसा तो नहीं है ना। ना। ऐसा जो हम लोग बोलते हैं वही काम करके देते हैं। आप भरोसे पे आएंगे, मैं भरोसे पे ही आपको काम करके दूंगा और सामने काम करके दूंगा। ये नहीं है पीछे काम होगा, आपके सामने काम हुआ एकदम। आप ऐसा तो नहीं है ना मैंने सर कुछ नहीं छोड़ा हो, कि आपके सामने काम हुआ जो भी हुआ बराबर। ऐसा ही काम करते हैं आप। मुझे लाइक करें, फॉलो करें यार, अपने छोटे भाई को सपोर्ट करें, क्योंकि आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है। थैंक यू सो मच।